मॉर्निंग, राधे राधे। बहुत नीनू आया है। बाबूजी ऑफिस जा रहे हैं, आप जल्दी से थर्सडे की पूजा कर लो बेटा, आजा। राधे राधे। गुड्डा बाबूजी के संग थर्सडे की पूजा करने आ गई है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। गुड्डा चूड़ा नारायण को राधे राधे। भगवते वासुदेवाय नमः। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते। राधे राधे भगवान जी को। राधे राधे भगवान जी को। गुड्डा को मैं उठा लाई हूँ। गुड्डा रो रही थी। गुड्डा के बाबूजी जा रहे हैं ऑफिस, तो ब्रेकफास्ट दे रहे हैं। गुड्डू को गोद में करने पड़ रहे हैं सारे काम। गुड्डू को लेकर गोद में करने पड़ रहे हैं सारे काम, तो जल्दी से बाबूजी का लेट हो रहा है तो ऑफिस जा रहे हैं। बाबूजी प्यार कर लो, राधे राधे कर लो। वेरी गुड गुड्डू, बाय। राधे राधे बाबूजी को बोल दो। ऑफिस जा रहे हैं गुड्डू, शाम को मिलेंगे बाबूजी अब। बाबूजी चले ऑफिस। गुड्डू के बाबूजी ऑफिस। देखो कैसी कर रही है गुड्डू। हाँ गुड्डू, ये गुड्डू का तो शायद लेकर रह गया, ऐसी खिलाना पड़ रहा है गुड्डू। गुड्डू सो के उठ गई है। बाबूजी के संग पूजा करा के सो गई थी, बाबूजी को ऑफिस भेज के। और अभी बन को नहलाने ले जा रहे हैं। बहुत चिक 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 कर रही हैं अब ये, कभी रो रही हैं तो कभी कुछ। गुड्डू है रेडी नहाने के लिए, और गुड्डू का पानी भी रेडी है, और गुड्डू का बॉडी शावर भी हो गई है नहा के रेडी। तो गुड्डू को बहुत मुश्किल से शांत किया है, बहुत रो रही थी, तो गुड्डू के लिए दूध बोतल में रेडी करते हैं। देखो गुड्डू कैसे रो रही है, कैसे चिड़चिड़ा रही है गुड्डू। आ जा, तो गुड्डू को ले चलते हैं बालकनी में। गुड्डू को वैसे अच्छा लगता है। नाकी सो गई थी और अभी उठ गई है गुड्डा। गुड्डा बाबूजी को मिस कर रही है। हाँ, और मैया के संग। ये गुड्डा आपके लिए मैं कुछ बना के लाई हूँ। मैंने गोद में लिटाया सेरेलैक खिलाने के लिए। गुड्डू कहाँ भाग रही है ना, कहाँ भाग रही है। गुड्डू को संभालना, घर को संभालना, मैं खाना कैसे खाऊं, कैसे बनाऊं। दूध में आने के लिए इतनी जोर से रो रही है। आजा गुड्डू आजा, वॉकर में बिठा लूंगी, आजा। फिर मैं कैसे अपने काम करूंगी, आप रोओगे तो इतना। बिट्टू खुशी हो गई, ऐसी खेल ले बिट्टू, मैं काम कर लूं अपना। गुड्डू को अब इसमें भी नहीं खेलना। फिर गुड्डू मैं कैसे काम करूंगी, कैसे रेस्ट करेंगे हम। ऐसे खेल लो म्यूजिक बजा के। बाबूजी के पास हो गई ऐसी। वीडियो कॉल पे एक्ट होएगा। खांसी आई गुड्डू को। बाबूजी आए। देखो बाबूजी। बाबूजी तो मुझे दिखा रहे हैं, दूध नहीं पीना, रजाई खानी है बस। और और इसने वीडियो कॉल पे बाबूजी से भी बात नहीं करी है। जितना गुस्सा कर रही है, इतना रो रही है, चिड़चिड़ा रही है। ये देखो शुरू फिर नौटंकी। गुड्डू प्लीज ऐसे ही खेलती रहो आप, तो मैं काम कर लूंगी, थोड़ा रेस्ट भी कर लूंगी प्लीज। अच्छा ठीक है। लागे में करी नानी से बात, और अब चुप हो गई। गई थी, अब यहाँ से वहाँ पहुँच गई है। लाडो को सर्दी जुकाम हो रहा है, तो तबीयत ठीक नहीं है। अभी टॉयज से खेल रही थी, अभी सो गई। तो यहाँ से उठ के यहाँ आ गई। लाडो हो गई है रेडी, और मम्मा पूजा की तैयारी करेगी, तब तक वैष्णवी इसमें खेलेगी। वैष्णवी गोद में से उतर ही नहीं रही है, बहुत मुश्किल से इसमें बिठाया तैयार करके, सोकर उठी है वैष्णवी अभी। ठीक है वैष्णवी, मैं पूजा की तैयारी कर रहा हूँ, आप थोड़ी देर शांति से खेल लो इसमें। तरह हमारी पूजा हो रही है। दीपक हमारे हाथ में घंटी गुड़िया बजा रही है, पता नहीं गा रही है। जय गणेश गोविंद मेरा। लाडो को मिल गई है खुशी, और लाडो चल रही है दूध लेने मैया की। जल्दी जल्दी में गुड्डू और हम पहुंच गए ऊपर। हैं गुड्डू आपकी शैतानी से। हाँ हाँ गद्दी शैतान है। और ये देखो इसी से गाड़ियों को देख रही है, घूमी घूमी कर रही है। उठी गुड्डू उठी। बाबूजी का फोन आ गया, वीडियो कॉल आ गई। अब
अपनी शक्ल तो दिखाओ बाबूजी। गुड इवनिंग कर लो, शाम की गुड इवनिंग और राधे राधे कर लो बाबूजी से। चली तो अभी सो रही है, तो जब तक मैं अपना मानस मत भागवत गीता और ये चतुश्लोकी भागवत पढ़ लेती हूँ, क्योंकि फिर ये जग जाएगी। इवनिंग पूजा भी मैंने इसको गोद में लेके की है। मतलब मैं पढ़ नहीं पाई पूरा ठीक से, आप उठ के बैठ गई। देखा ना कितनी जल्दी उठ जाती हैं ये। बस इनका शुरू हो गया। छोटी मामा कॉल आ गया। कौन है छोटे मामा? राधे राधे कर लो। छोटे कौन आया? देखना कौन आया है। बाबू ऐसे कौन याद करते? अरे मेरा बच्चा आहा कौन है? वैष्णवी कौन आया? कौन है?